I get home from work, but I walk into this empty house and my empty heart hurts. Sounds foolish to say, the only thing that gets me through is trying to live my days a little more like you. Stop and smell the roses, be grateful to be outside, be happy every morning, it's another morning you're alive. Forgive and let go, still play when you get old. Don't judge others, just love each other. You gave me a brand new start when you showed me the world through a dog's heart. You were there when she broke my heart the last time, and you never ट्रेन को ना यार थोड़ी डिफिकल्ट हो गई यार, सबको घर में रखते तो यार एक भी तो एक तरह से घर में रखने वाले उनकी बॉडी में इतने बाल होते हैं ना, सबसे ज़्यादा गर्मी इनको इसकी वजह से होती है। ओके, मिलते हैं गाइस, अच्छे डॉग्स सही है, देखो पूरा कहने को जंगली है मगर जंगली ऐसे हरकत नहीं है इसके अंदर। इतना प्यारा डॉग है ना हमारा, इसे बोल दो एक बार के लिए सो जा तो तुरंत सो जाता है, क्योंकि उसको पता है कि जब उसके साथ में उसके फैमिली मेम्बर सो रहे हैं तो यार सोना तो बनता है ना। थैंक यू गाइस, सपोर्ट करते रहें और सपोर्ट करेंगे तो ही आगे आपको ऐसी ऐसी वीडियो मिलने को देखने को मिलती रहेगी, अच्छी अच्छी वीडियो।